क्या आप कभी कुत्ते के मंदिर गए हैं? क्या आपने कुत्तों का मंदिर देखा है? यदि नहीं तो आपने कुछ नहीं देखा। एक ऐसा मंदिर है जहां कुत्तों की पूजा होती है। ये बिल्कुल सच है। आपको इसके बारे में बताते हैं। कर्नाटक के एक व्यापारी ने 2010 में जब देवी केम्पन्ना की पूजा के लिए एक मंदिर बनाया, तभी बहुत ही रहस्यमय तरीके से गाँव से 2 कुत्ते गायब हो गए। उस रात देवी केम्पन्ना उस आदमी के सपने में प्रकट हुई और उन कुत्तों के नाम पर मंदिर बनने की कामना की। इसके बाद इस मंदिर का नाम चन्नापटना कुत्ता मंदिर रखा गया और तभी से इस मंदिर में कुत्तों की पूजा होती है। ये तो माता का चमत्कार है। तो आओ सब मिलके बोले जय माँ केम्पन्ना।